हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं जावेद रसूल और आप देख रहे हैं JR टेक फॉर यू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे। तो ये फ़ैन में इस तरह की आवाज़ जो आती है, देखिए सुनिए, कट वाली। इसको कैसे ठीक कर सकते हैं और इसमें क्या कमी होती है, तो आगे वीडियो में मैं आपको बताऊँगा, तो बने रहिए वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। तो ये फ़ैन मैंने उतार लिया है नीचे, तो इसके ब्लेड में खोल लेता हूँ फटाफट। ब्लेड खोल के फिर मैं आपको दिखाता हूँ स्टेप बाय स्टेप क्या करना होता है, कैसे करना होता है। तो आप बने रहें वीडियो में। पहले इसकी आवाज़ सुनिए, ये देखिए कैसी आवाज़ आ रही है इसमें। तो चलिए इसको अब खोलते हैं पूरा, फिर देखते हैं अंदर प्रॉब्लम क्या है। तो सबसे पहले कनेक्शन का ध्यान रखेंगे। बीच में येलो येलो वायर लगे हुए हैं, ऊपर रेड है और नीचे ब्लैक, 2 वायर हैं। तो कनेक्शन का ध्यान रखें, उसी तरीके से कनेक्शन कर दें। ये 3 वायर का कनेक्शन है। वैसे पहले 4 आते थे, 2 को कॉमन करते थे, तो कॉमन इसमें रेड कॉमन अंदर से ही कर दिया है, और येलो और ब्लैक 2 कंडेंसर के वायर हैं। तो इसको खोलने से पहले आप अपनी तरफ से कोई निशान लगा लें, टेप का टुकड़ा दोनों इस पे, या कुछ एक निशान मार्कर से। मेरे इसमें ये निशान लगा हुआ है पेंट का सा, तो उसी को मैं रेफरेंस मान के इसको वहीं पर इसको वापस फिट करूँगा। तो इसको मैं पहले खोल लेता हूँ, पहले पूरा फटाफट। इसके 3 स्क्रू होते हैं फैन में, तो ये तीनों स्क्रू निकाल दिए मैंने। अब देखिए ये एक स्प्रिंग होता है ये 6201 का बेरिंग है, ये वार्सल है उसके ऊपर। इसमें भी ये बेरिंग तो ठीक लग रहा है, इसमें ग्रीस भर देंगे। ये खुला हुआ बिना जेड का बेरिंग है, तो ये काम हो जाएगा। अभी इसको कवर को निकालने के लिए देखिए हमको क्या करना पड़ेगा। ये जो वायर हैं, देखिए मैं बताता हूँ आपको रख के। ये जो वायर हैं, इनको शाफ्ट में बीच में जो होल है उसमें होके ऊपर को निकालने पड़ेंगे, ताकि ये कवर हमारा आसानी से बाहर आ जाए। ये वायर रहेंगे तो निकलेगा नहीं। तो इसको इस तरीके से एक एक वायर लेके ऐसे डाल के ऊपर की साइड धीरे धीरे बढ़ाएंगे, और ऊपर से पकड़ के इसको इस तरीके से खींचेंगे और नीचे से दबाएंगे। ज़बरदस्ती नहीं करेंगे दोस्तों, बहुत प्यार से आराम से नीचे से भी दबाना है वायर को, ऊपर से भी खींचना है। पता लगा ऊपर से ही खींचोगे ज़ोर से पकड़ के तो वायर टूट जाएगा, दिक्कत हो जाएगी। इसी तरीके से तीनों वायर हमने एक एक करके निकाल लिए। अब ये कवर हमारा बाहर निकल आया। ये देखिए दोस्तों, ये बेरिंग का बुरा हाल हो चुका है, गर्म होके सारा ग्रीस व्रीस जल गया है, इसकी गोलियां भी ख़राब हो गई हैं। ये देखिए ये सब चल रहा है, अटक के चल रहा है। अब इसको बेरिंग को निकालते हैं हम। ये ऊषा का फ़ैन है, तो ये बेरिंग को हम निकाल लेते हैं बाहर। देखो कैसे निकालेंगे। और ये एक जो नीचे रहता है 6201 का बेरिंग, ये ठीक लग रहा है। ये देखिए स्मूथ घूम रहा है, आवाज़ भी नहीं है। तो इसमें हम ग्रीस भर देंगे, और अपनी तरफ से पहले है इसमें थोड़ा सा ग्रीस कम हो गया है, सूख गया है, तो नया ग्रीस भर देंगे और ये वाला बेरिंग हमारा ठीक हो जाएगा। अगर ये भी आवाज़ करता तो इसको भी चेंज करना पड़ता। तो ऐसे नट एक लगा के और ऊपर से बोल्ट लगा के हम इसको ऐसे ठोकेंगे हैमर की मदद से। हेड उतना ही बड़ा लें जितना उसमें अंदर चला जाए। देखिए ये नट लगा के और ऊपर से बोल्ट से आराम से ये निकल गया। ये देखिए ये जाम है पूरा बेरिंग, ये जाम हो चुका है, तो इसी वजह से ये फ़ैन आवाज़ कर रहा था। ये देखिए ये नीचे एक वार्सल होता है, वहाँ भी ग्रीस निकल गया है सारा इसका। ये मैंने एक बेरिंग लिया है 6202 नंबर का, HCH कंपनी का है। इसको मैं इसमें लगाऊंगा। ये डबल जेड बेरिंग होता है, आजकल ऐसे ही आते हैं, इसमें ग्रीस भरने की ज़रूरत नहीं। पहले इसको शाफ्ट में डाल के देखते हैं कि ये शीट तो नहीं कट गई है, कहीं ये लूज़ हो जाएगी तो भी दिक्कत होगी। तो शीट तो नहीं कटी है,
चलिए इसको पहले कवर में बिठा लेते हैं। कवर में बिठाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, बेरिंग को लगाकर ऐसे सीधा, और जो बेरिंग हमने निकाला था पुराना, ये बेरिंग जो हमने निकाला था, ये ऐसे ऊपर रख कर और ऊपर से हैमर से मारेंगे। नए बेरिंग पे डायरेक्ट हैमर से चोट ना मारें, नहीं तो वो भी बेरिंग आवाज़ करने लगेगा। इस तरीके से ये पुराना ख़राब बेरिंग ऊपर रख के उसको, और उससे ही उसको दबाएंगे। हमारे पास घर में प्रेस तो होगी नहीं जिससे हम प्रेस से दबा देंगे, तो ये हमें जुगाड़ से ही काम करना पड़ेगा। तो ये देखिए बेरिंग अपनी जगह फिक्स हो गया। ये देखिए फ्री एकदम घूमने लगा। ये देखिए ये निकाल दिया मैंने। अब ये जो छोटा बेरिंग है 6201 का, इसमें मैं ग्रीस भर लेता हूँ। ये ग्रीस भर जाएगा तो इसकी भी लाइफ और बढ़ जाएगी। पहले वाला ग्रीस थोड़ा सूख गया है। बेरिंग ठीक है, स्मूथ चल रहा है, पूरी तरह नहीं सूखा है, थोड़ा सूख गया है, टाइट ग्रीस हो गया है। तो मैं इसमें ग्रीस भर दिया फटाफट। अब मैं इसको लगाता हूँ। देखिए पहले वार्सल रखना है, उसके बाद स्प्रिंग लगाना है, फिर इसको स्प्रिंग निकल ना जाए हाथ से रोक के, और इसको बेरिंग में ये फ्री रहता है। स्प्रिंग की टेंशन से ये बेरिंग को खींच के रखता है, तो बेरिंग सामने घूमता है। अगर स्प्रिंग नहीं डालेंगे तो खाली शाफ्ट घूमेगी बेरिंग में, क्योंकि देखिए ना फ्री है। अब ये ऊपर से इसका कवर लगाएंगे। अब इसको बिठाने के समय जब हमने जो निशान का रेफरेंस लिया था, देखिए ये वाला, अब इसको मैं अपने हिसाब से जहाँ पर रखा था वहाँ रेफरेंस लेके इसको ऊपर से प्रेस करूँगा तो ये बैठ जाएगा। ये देखिए बैठ गया। अब ये देखने से इसमें जो होल और नीचे का थ्रेड वाला होल सेंटर अगर ना हो तो इसको थोड़ा सा इधर उधर घुमा के और उसको सेंटर कर लें। उसके बाद स्क्रू लगा देते हैं। इसके स्क्रू लगा के अच्छे से टाइट करना है दोस्तों, लूज़ ना रहे बिल्कुल। ये मैंने इसके स्क्रू तीन टाइट कर देता हूँ मैं अच्छे से। ये तीसरा स्क्रू। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। दोस्तों सपोर्ट करें थोड़ा आगे बढ़ने में। अगर लाइक करें, लाइक ज़रूर करें, क्योंकि लाइक करेंगे तो और भी मुझे अच्छा लगेगा, तो और भी वीडियो बनाने का मेरा और भी मन करेगा, और भी अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको लेके आता रहूं। अब ये जो हमने वायर निकाले थे बाहर, अब इसको वापस हमें निकालने हैं उसी तरफ। तो इसको भी नीचे से धीरे धीरे ऊपर से वायर को दबाएंगे और किसी टेस्टर की मदद से धीरे धीरे उसको करेंगे। ज़्यादा तेज़ी से ना करेंगे वरना वायर टूट गए तो काम ख़राब हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आप लोग ये ध्यान से देखेंगे तो आप लोग भी इसको घर पे कर सकते हैं, ऐसी इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अब देखिए कनेक्शन की बारी आई है, कनेक्शन को ध्यान से देख लें। ये रेड वाला तो कॉमन हो गया, इसमें एक लाइन का वायर डायरेक्ट जाएगा, तो एक कंडेंसर का वायर दूसरा जो येलो वायर है उसमें डाल देंगे, और दूसरा कंडेंसर का वायर ब्लैक वाले वायर में लगा देंगे। अब ये कनेक्शन हो गए हमारे। तो रेड तो कॉमन हो गया, एक जो लाइन का वायर आएगा एक रेड में आएगा और एक आएगा ब्लैक में। तो देखिए ये येलो वाला तो ऐसा ही रहेगा खाली, इसको हटा दो। ये दोनों में ऊपर का लाइन का न्यूट्रल फेस आएगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो खाली वायर है इसको कनेक्शन प्लेट में बीच में जो खाली पॉइंट होता है उसमें इसको जस्ट दबा देंगे, ताकि ये इधर उधर ना जाए, और इस पर टेप लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमें। कनेक्शन प्लेट में तीन पॉइंट होते हैं, मगर दो में ही कनेक्शन होते हैं। अब ये दूसरा वायर लेंगे, इसको एक पॉइंट में ऊपर या नीचे कहीं भी लगा सकते हैं। मैं ऊपर लगा रहा हूँ, इसको ऊपर वाले पॉइंट में लगा के टाइट कर देंगे स्क्रू से। कनेक्शन प्लेट का ये फ़ायदा रहता है क्योंकि इसमें टेप वेप नहीं लगानी पड़ती है। अब तो ज़्यादातर आ ही रहे, पहले नहीं आते थे। और दूसरा जो नीचे वाला पॉइंट है उसमें ब्लैक
वायर कंडेंसर का और फैन का दोनों लगा देंगे। ये देखिए, ध्यान से देखिए, कनेक्शन हो गए। ऊपर रेड है, बीच में दोनों येलो हैं और नीचे दोनों ब्लैक हैं। तो कनेक्शन हमारे ऊपर और नीचे ही आएंगे, बीच वाला खाली रहेगा। ये देखिए इस तरीके से। तो चलिए अब इसमें मैं ब्लेड लगा देता हूँ। ब्लेड लगा के मैं इसको लगा के फिर चला के आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा करें और शेयर करें तो औरों की भी मदद हो सके। और जो लोग नए आते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको देखने को मिलती रहेगी, एक से एक हर तरह की अलग अलग। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज़, और लाइक तो ज़रूर करें, लाइक बहुत कम आते हैं। और कमेंट भी करें, अगर आपका कोई क्वेश्चन है वीडियो के बारे में तो उसके लिए कमेंट करें, मैं उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। और मैं देता भी हूं जवाब सबको। मेरी हर वीडियो में कमेंट आता है, मैं हर कमेंट का जवाब देता हूं, तो कमेंट भी किया करें। तो मैंने ये ब्लेड इसके लगा दिए हैं। अब इसको चलो ऊपर मैं टांगता हूँ और ऊपर कनेक्शन आपको दिखाऊंगा लगाने के बाद। ऐसे बोल्ट ले लें हाथ में और एक हाथ से लगा के पहले बोल्ट डाल देंगे, फिर दूसरी साइड से नट लगाकर और इसको टाइट करेंगे प्लास की मदद से। टाइट ठीक से कर दें, टाइट करेंगे तो लूज़ नहीं रहना चाहिए। और टाइट करने के बाद एक ये पिन होती है, ये पिन ज़रूर डालें। आगे बोल्ट में एक होल होता है, उसमें लगी रहती है ये पिन। बाई चांस अगर नट खुल भी गया तो नट बाहर नहीं निकलेगा। अगर ये पिन नहीं रहेगी तो नट खुल के बाहर गिरेगा और कभी पंखा नीचे गिरने का भी डर रहेगा, तो इससे कोई दुर्घटना हो सकती है। तो इस चीज़ का ख़ास ध्यान रखें। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, ये बहुत मैटर करती हैं। कोई लोग नहीं भी लगाते हैं, मगर मैं ऐसा मानता हूँ कि लगाना ज़रूरी है। देखिए, अब ये देखिए कनेक्शन मैंने ऊपर और नीचे ब्लैक और रेड में दोनों मैंने लाइन के वायर न्यूट्रल और फेस दे दिए हैं इस तरीके से। और इसका कैप को मैं नीचे करके, और यहाँ पर जो है ना थोड़ा गैप रखें, ये इस तरीके से यहाँ पर बिल्कुल इसके नज़दीक ना रखें, थोड़ा गैप रखें ताकि बॉडी के साथ कैप टच ना हो। टच होगी तो आवाज़ भी करेगा और वहाँ पर घिसान भी आ जाएगी। देखिए मैंने अब फ़ैन चालू कर दिया है। अब इसको ध्यान से सुनिए आप लोग, इसमें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है, खाली हवा की आवाज़ आएगी। तो ये बेरिंग मेरे को खाली 35 रुपये का मिला है। आपके यहाँ कोई 5 रुपये इधर उधर हो सकता है। तो चलिए मिलता हूँ अपनी अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।